नमस्ते दोस्तों, कुछ भी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज मैं लाया हूँ स्नैपडील की स्कल कैंडी, क्योंकि मैंने इसकी अपनी से ऑर्डर मारी है। इसकी आज मैं अनबॉक्सिंग करूँगा, जो कि ब्लू रंग की है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग स्नैपडील की स्कल कैंडी। चलिए स्टार्ट करते हैं, इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं। आई थिंक यहीं से फटेगी। और सॉरी फॉर लेट दिस प्रोडक्ट, फाइनल प्रोडक्ट इज इनिशियलाइजिंग। ये रही द ईयरफोन ऑफ स्कल कैंडी। इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे अब अपन। प्रोडक्ट का लोगो काफ़ी अच्छा है। स्कल कैंडी के प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा आते हैं, लॉन्ग टाइम चलते हैं। इसकी सबसे बड़ी खासियत यही होती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर स्कल कैंडी नीली रंग की है। तो इनको तो साइड में रखते हैं। मैंने 529 रुपये की मंगवाई है स्नैपडील से। तो इसका फाइनल प्रोडक्ट अब निकलेगा। काफ़ी अच्छी पैकिंग है स्नैपडील की स्कल कैंडी। तो लेट्स पोज इट। आपको थोड़ी खोल के दिखाता हूँ। तो मैंने इसको खोल लिया है। अब अपन देखते हैं अंदर से कैसे प्रोडक्ट निकलता है इसका। स्कल कैंडी नीली रंग की है। इसके साथ हम क्वालिटी टेस्ट करेंगे, साउंड कैसी आती है इसमें सब कुछ दिखाऊंगा मैं आपको। पहले इसकी थोड़ी और ढंग से इसको निकाल लेते हैं। ये रहा फाइनल प्रोडक्ट। ये लोगो है कुछ, इसकी ये पैकिंग है। इसकी काफ़ी अच्छी पैकिंग है, अच्छी लगी मुझे इसकी पैकिंग। दैट्स इट गाइस। स्कल कैंडी इनको तो हम साइड में रख देते हैं। ये स्कल कैंडी के बारे में कुछ यूजर इंटरफेस, ये कुछ गाइडलाइंस है, उनको रख देते हैं साइड में। और हम फाइनल प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं। तो इसकी क्या पैकिंग काफ़ी अच्छी है, एकदम न्यू प्रोडक्ट लग रहा है मुझे। स्नैपडील से अच्छी पैकिंग करी, अच्छी है। काफ़ी अच्छा समझौता करती है स्नैपडील कस्टमर के साथ। तो इसका नीला रंग का प्रोडक्ट है, आप देख लोगो है यहाँ पर इसका स्कल कैंडी का। और ये कितने मतलब कान में लगाने में एकदम फिट होती है, सब कुछ बढ़िया है। ये 3.5 mm का जैक है इसका, इसमें भी लोगो है, काफ़ी अच्छा है। चलो इसका हम साउंड टेस्ट करते हैं। तो हम इसका साउंड टेस्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं, एक नॉर्मल सी ईयरफोन है, उसमें देखते हैं कैसी आवाज़ आती है और इस ईयरफोन में कैसी आवाज़ आती है। उसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे हम, मैं एक गाना बजाता हूँ, पहले आपको ये बता देता हूँ कौन सा गाना बजा रहा हूँ। तो ये तेरी मेरी बार गाना बजाऊंगा। तो ये तेरी मेरी बार मैं गाना बजाऊंगा। तो इसमें पहले लगाता हूँ मैं, ठीक है। अब इसको ऑन करता हूँ मैं। 1 2 3, कान लगा के सुनना। ओके ओके। नाउ मैं अब स्कल कैंडी की और अब और अब तुम और अब आप स्कल कैंडी की आवाज़ सुनना। 1 2 3। तो आप पता लगा सकते हो, साफ साफ सुन सकते हो कितनी अच्छी हाई क्वालिटी की साउंड इसमें आई है। तो यही थी बस, इसमें और कुछ नहीं है। स्किल कैंडी की सबसे अच्छी ईयरफोन है, मुझे अच्छी लगती है स्किल कैंडी की ईयरफोन। काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चल जाती है। 3। इससे पहले आपको एक बात बताना चाहता हूँ। वो बात ये है कि जैसे मैंने इसमें एक ईयरफोन का यूज़ किया, इसमें एक ईयरफोन आई थी, एक ईयर लिड आई थी। तो आपको लग रहा होगा इसमें बुरी क्वालिटी आएगी इस वाली में। तो आपको बताता हूँ इसमें कैसी आती है। रुको एक मिनट, वापस सुनो। ठीक है, अब इसमें देखो, केवल एक ईयरफोन का यूज़ करूंगा, केवल एक ईयरफोन का।
देखो कितनी अच्छी आवाज आई है कि एक केवल एक ईयरफोन को यूज करने पे। तो बस यही था इसमें वीडियो में, काफी अच्छी आवाज आती है इसमें। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक्स।